मैं लग गया वैसी उस सूर ने टोकन, पर मेरी हिम्मत ना जागी। तब स्टावा इब ध्यान तो सुनियो। बात पेज नंबर 2 पे आ गई। आगे करया काडी डिटेल परी की। नंबर 2 बैठा, मुंह पे तो बोल ना पाया था पर मैसेज जरूर कर बैठा। मगा हेलो, बोली कौन? मखा अजनबी हूँ पर कुछ दिन मैं खास हो जाऊंगा। बोली पहचान बताता बड़ा ने अजनबी तब बात नहीं करती, मैं ब्लॉक हो जाएगा। न्यू ये बात होती रही और मिट्टी बाता का मैंने पिटारा सा खोलिया। मगर ठीक मत लाइए यारी बेसक पर मिल ले एक मैंने बोलिया। आमी कर ली ऊन भी मिलने की। सुन के मैं राजी रहने लग गया। जो मंदिर में जाके ना देखा करता कदे, वो दिन में 3-3 बार गोडे टेक रहा मग गए उन मेरी कर दे न्यू कहने लग गया। फिर आई वह अगली सुबेरे लेट सी, नीचा सिर करके तिरछी आख्या तो लखा रही थी। उके अंदाज तो लग गया था वह भी अपने दिल में कुछ तो जज्बात छुपा रही थी। मखा देख लाडो, तेरा साथ चाहिए है जिंदगी भर का। घना इंतजार कर लिया मैंने, फिर थोड़ा अकेले में कर एक चॉकलेट और एक गुलाब तो अपने प्यार का इकरार कर लिया। फिर ना हाँ करी ना मना करी, वह उल्टी चाल पड़ी शर्मा का गुलाब बैग में डाल के। मैं भी खुश रहा मन ही मन उसकी हाँ मान गए। जब भी दिखा फिर मैंने वाह मैं सबका गौन अपनी बताने लग गया। चुप कर भूल जा रहा मैं उसने, मेरे तेरा बाइक होते हुए भी उस खतर में बस में जाने लग गया। चुप कर भूल जा रहा मैं यह बात है, मेरे तेरा बाइक होते हुए भी मैं उस खतर बस में जाने लग गया।